क्या आप जानते हैं कि उड़ते वक्त हवाई जहाज या रॉकेट के पीछे सफेद लाइन क्यों बनती है? क्या ये लाइन हवाई जहाज के इंजन से निकलने वाले धुएं से बनती है? आइए जानते हैं। ज्यादातर लोग सोचते होंगे कि हवाई जहाज से निकलने वाले धुएं से ही ये सफेद लाइन बनती है, लेकिन ऐसा नहीं है। नासा की एक रिपोर्ट के अनुसार विमान के पीछे आसमान में बनने वाले लाइन को कंट्रोल लाइज कहते हैं। दरअसल कंट्रोल लाइज एक प्रकार के बादल ही होते हैं, लेकिन ये बादल आम बादलों से अलग होते हैं। इस तरह के बादल तभी बनते हैं जब विमान धरती से लगभग 8 किलोमीटर और 40 डिग्री सेल्सियस के तापमान में उड़ते हैं, लेकिन विमान के गुजरने के कुछ ही देर बाद ये गायब भी हो जाते हैं।